भोले बाबा दिवाली में जलाने के लिए बहुत सारा पटाखे लेके आ रहे थे। रास्ते में एक राक्षस देख लिया। राक्षस को लगा भोले बाबा कुछ खाने वाला चीज लेके जा रहे हैं। भोले बाबा घर पहुंच के कुछ पटाखे गणेश जी को दे दिया। इधर फिर भोले बाबा और गणेश जी सो गए। राक्षस साधु का भेष बना लिया और भोले बाबा की कुटिया तरफ आने लगा। राक्षस उस पटाखे को खाने का चीज समझ के सारा पटाखा चुरा के भाग गया। फिर राक्षस सभी पटाखे को जला जला के खाने लगा। फिर जब पटाखा राक्षस के शरीर से निकल निकल के फटने लगा, राक्षस गणेश जी के पास पहुंचा मदद के लिए। गणेश जी राक्षस को देख के बहुत हंसा। लास्ट में गणेश जी रोने लगे क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब